जिंदगी में रोड पे गिर जाना, रोड पे आ जाना, बट कभी किसी का हक मार के, कभी किसी के गलत पैसे मार के, गलत तरीके से कमा के, शॉर्टकट तरीके से कमा के जिंदगी में न लाना। ये घर बर्बाद हो जाएगा, तुम बर्बाद हो जाओगे, तुम्हारे बच्चों में निकलेंगी वो चीजें। आज जो बंदे कोई गलत काम करके पैसा कमा रहे हैं सर, तो वो उन पे नहीं निकलेंगी, वो उनके बच्चों में निकलेंगी। मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूँ, ये सत्य है, इसको हम झुटला नहीं सकते। वो उनके बच्चों में निकलेंगी, उनके बच्चे में नहीं निकली तो उनके बच्चों में निकलेंगी, ये निकलेंगी जरूर सर।